नंबर 1, गर्मी में प्याज खाने से लू लगने का खतरा कम होता है क्योंकि यह शरीर को अंदर से ठंडक देता है। नंबर 2, नींबू पानी में थोड़ा नमक और शहद मिलाकर पीने से शरीर की इलेक्ट्रोलाइट कमी पूरी होती है और थकान कम लगती है। नंबर 3, आम का पना पीने से शरीर का तापमान कंट्रोल में रहता है और डिहाइड्रेशन से बचाव होता है। नंबर 4, मट्ठा छाछ पीने से पेट ठंडा रहता है और पाचन तंत्र मजबूत होता है। नंबर 5, हल्का और कम मसाले वाले खाना खाने से गर्मी में शरीर पर ज्यादा गर्मी का असर नहीं पड़ता और एनर्जी बनी रहती है।